होमवर्क सब में कोई डाउट? स्टेटमेंट्स किया? इश्यूज इन स्टेटमेंट्स? चलो नहीं किया तो प्लीज डू प्रैक्टिस इट. इफ यू हैव एनी क्वेरीज लेट मी नो. टेक आउट सम नंबर टू. टेक सम नंबर टू. सेकेंड सम पेज नंबर 63. सेकेंड सम पेज नंबर 63. पेज 63 सम नंबर टू. ओके दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट सम्स ऑफ बीआरएस. पहले एरोज ही करना है, स्टेटमेंट्स बाद में करेंगे. Second sum. The bank column of Bipin's cash book showed a credit balance of 2,500. Now, what is bank column of Bipin's cash book means? They're given as which balance? Bank column of Bipin's cash book. Credit balance as per cash book, right? Cash book ka balance diya hua. So, what is credit balance as per cash book? It normal or overdraft? Overdraft. Overdraft. This is overdraft. Okay. So we are moving from cash book to passbook with an overdraft. This is my cash book. This is my passbook. CB to PB with an overdraft. जाना है अपने को, ठीक है? Bipin had issued check of rupees 3,000 on 27th of March. 2014 to Mr. Akshay, who encashed it only on 3rd April 2014. Now, if you check properly, we are doing it for the month of March. So, check issue, yeah, right? So, kaun se book mein entry aaya hoga? So, obviously, cash book. Cash book goes down by 3000. Since the check got cleared in the next month, passbook is still flat. Normally, we add, but here we subtract 3000 because the passbook balance. Okay, normally would be more, but in overdraft, the balance overdraft is lesser. So when we subtract the 3000 rupees from 2500 OD as per cash book, we arrive at the overdraft as per passbook. Is it clear? Okay, next one. On 31st March, Bipin received a check of 500 from Avinash, but he deposited the check into bank only on 1st April. The entry in the cash book has been already made on 31st March itself. Now it's a mistake. You're not supposed to deposit the checks. You're not supposed to pass the entry in the cash book unless and until you deposit the check. But ye bhai ne kar liya. So kaun sa book mein entry aayi hogi? Think. Which only cash book. Cash book. Cash book goes up or down? Goes up. By how much? 500 rupees. 500 rupees से cash book ऊपर चला गया क्योंकि entry आ चुकी है. Passbook में ये entry नहीं है, नहीं आई है तो passbook flat रह गया. Normally we subtract, but here we yes. add. Here we add the amount of 500. Clear? उसके बाद दिया हुआ है bank credited Bipin's account with 125 for interest. This entry did not appear in cash book. So कौन से book में आया है? Obviously so this has come in passbook. So passbook goes up by 125. Cash book remains flat. Normally we add. Here we subtract 125. Rubber. Then checks deposited. अब ये देखो multiple check का question है. हमने last to last lecture में भी सीखा था ऐसा. Multiple checks जब आ जाते हैं ना, you just make this small working note. आप इसको break down कर लो. ऐसे तीन चार tree diagram बना के तो आपको easy पड़े. Checks deposited during March 2014 amounted to 17,000. 17,000 के checks आपने deposit किए थे. Of these, a check of 3,500 was collected before 31st March. 31st March पहले से पहले collect हो चुका है bank में. But was entered in the cash book as 5,300. तो ये जो पहला check है, ये कैश बुक में भी एंट्री आ चुकी है, पासबुक में भी एंट्री आ चुकी है, डिपॉजिट भी हुआ है, कलेक्ट भी हो चुका है,
लेकिन गड़बड़ क्या की, व्हाट इज द मिस्टेक ओवर हियर, व्हाट इज द प्रॉब्लम, अमाउंट का गड़बड़ है. कैश बुक में यू हैव रिटर्न 5,300 राइट, व्हाट अबाउट द पासबुक, व्हाट अबाउट द पासबुक, बैंक ने कितना, 3,500. बैंक ने तो करेक्ट वैल्यू रिकॉर्ड किया होगा 3,500, तो बैंक का तो राइट ही है, उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. तो दोनों जगह पे एंट्रीज आई है बट विथ रॉन्ग अमाउंट, बट विथ रॉन्ग अमाउंट. सो यू हैव टू कीप दिस चेक सेपरेट फ्रॉम द रेस्ट, ओके, क्योंकि यहाँ पे गड़बड़ अलग है. तो मैंने आपको बताया था कोई एंट्री क्लब हो सकती है, कोई एंट्री क्लब नहीं हो सकती है, तो ये वाली क्लब नहीं करनी. अगर BRS में कभी भी डाउट हो क्लब करना है कि नहीं करना है तो मत करो, सेपरेट एंट्रीज पास कर लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात. तो पहला चेक का स्टोरी क्लियर हो गया, कैश बुक में 5,300 हो गया, अमाउंट इज रॉन्ग. अनदर चेक ऑफ 6,500 वॉज क्रेडिटेड बाय द बैंक ऑन 5th April. 5th April को क्रेडिट हुआ है, मतलब इज इट क्रेडिटेड इन द सेम मंथ और नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट मंथ में चला गया है. तो ये महीने में कौन से बुक में एंट्री आया होगा, 6,500 का एंट्री आया होगा सिर्फ कैश बुक में. पासबुक में कोई एंट्री आया ही नहीं है, पासबुक रिमेन्स फ्लैट, बराबर है. देन उसके बाद दिया है द रिमेनिंग चेक्स वर क्रेडिटेड बाय द बैंक बिफोर 31st of March 2014. रिमेनिंग मतलब कितने बचे होंगे, पहला 3,500 का हो गया, 6,500 का हो गया, तो बचे कितने आई थिंक रिमेनिंग कितने होंगे, 7,000 के होंगे, और वो सब के सब बिफोर 31st March दे हैव बीन क्रेडिटेड. सो कैन आई से द एंट्री हैज कम इन बोथ द बुक्स, सो एंट्री हैज कम इन बोथ द बुक्स. तो दिस पार्ट इज नॉट ऑफ आर कंसर्न, द थर्ड पार्ट इज नॉट एट ऑल ऑफ आर कंसर्न, बोथ द बुक्स आर हैविंग द एंट्रीज. द प्रॉब्लम एरिया इज व्हाट, द फर्स्ट वन एंड द सेकंड वन, यू नीड टू शो बोथ द एरोस सेपरेटली. इन द फर्स्ट केस कैश बुक गोज अप बाय 5,300, Passbook also goes up, but by just 3,500, arrow moves downwards. Normally we subtract, but here we add 1,800. Barabar hai? And the second one, cashbook goes up by 6,500. Passbook remains flat. Normally we subtract, here we add 6,000. दोनों के रीजन अलग अलग है. एक केस में चेक डिपॉजिटेड बट नॉट कलेक्टेड, एक केस में चेक डिपॉजिटेड एंड कलेक्टेड बट रिकॉर्डेड विद अ रॉन्ग अमाउंट इन कैश बुक. इज दिस क्लियर, रिकॉर्डेड विद अ रॉन्ग अमाउंट इन कैश बुक. ओके, सो ऐसे स्प्लिट अप करके कर लेना है तो इजी पड़ेगा आपको. ये वाला समझ में आया, इफ यू गॉट दैट, एनी डाउट्स, लेट्स प्रोसीड देन. Out of the total checks of 6,500 issued on 29th March 2014, अब ये issue किया हुआ checks है, multiple checks आपने issue किया हुआ है, 6,500 का check issue किया है, a check of 3,500 was returned by the creditor since the alteration in amount was not accompanied by written signature. No entry appeared in the cash book for the return of the check. So क्या हुआ है, इसमें से एक check है 3,500 का, वो कैश बुक में तो रिकॉर्ड हुआ ही, ऑब्वियसली इश्यू किया है तो कैश बुक गोज डाउन. व्हाट अबाउट पासबुक, वाज दिस चेक एंटर्ड इन द पासबुक, यस नो, नो, व्हाई, बिकॉज़ इट वाज रिटर्न्ड बाय द क्रेडिटर. क्रेडिटर को हमने जैसे चेक इश्यू किया, आपको पता होगा अब अगर चेक में कोई करेक्शन हो जाता है तो आपको साइन करनी पड़ती है, बराबर, you have to sign your initials at whatever, wherever place you make a cancellation in a check, or if there is any overwriting, it should be signed along with it. Wo sign nahi thi to iske liye return ho gaya. It's basically dishonored. Aur dishonored ke bare mein bataya tha aapko, kuch nahi diya to cash book mein entry aayi hai, passbook mein entry nahi aayi. Cash book goes up, passbook flat, ya cash book goes down, passbook flat. Iska entry passbook mein nahi aaya to pehla check ka entry nahi aaya hai. Wahi wahan pe wo additional statement nahi bhi diya hota na to bhi we would have assumed the same thing. What is that additional statement saying that this return dishonor ki entry cash book mein ab tak nahi aayi hai, jo reversal entry hai wo cash book mein nahi aayi hai, wo hum log waise bhi same assume karte ke reversal entry cash book mein nahi aayi hai, theek hai, to cash book niche ka nature reh gaya, passbook mein entry nahi hua hai, flat hai, so difference is 3,500 due to the first check. Then a fresh check was issued to him on 5th of April. Isi check ka kahani story aage bola hai ki fresh check 5th April ko diya. Are we bothered with that? 5th April ko jo check diya hai, no, wo to next month mein hai.
नेक्स्ट मंथ में होगा एंट्री. द रिमेनिंग चेक्स वर प्रेजेंटेड टू द बैंक बिफोर 31st मार्च. रिमेनिंग मतलब कितना, तो आई थिंक 3000 का चेक्स वर प्रेजेंटेड, मतलब दोनों बुक में एंट्री आ गया है. अगर दोनों बुक में एंट्री आ गया तो हमारा कंसर्न है ही नहीं बीआरएस में, बराबर है. हमारा कंसर्न खाली फर्स्ट चेक है 3500 का. एरो गोज डाउन लेफ्ट टू राइट अपवर्ड. नॉर्मली वी एड, हियर वी सबट्रैक्ट 3500. इज दिस क्लियर विद दैट? ऑल ऑफ यू गॉट दैट? 3000 वाला चेक तो हो गया है, पहला 3.5 का बाउंस हो गया था, उसका न्यू चेक नेक्स्ट अप्रैल में दिया. वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दैट. मार्च में दिया होता तो ठीक था. फिर आगे देखते हैं. व्हाट नेक्स्ट वी हैव इज एफ वाला. एन आइटम ऑफ 170 रुपीज ऑफ डिविडेंड फॉर डिविडेंड ऑन शेयर्स कलेक्टेड बाय द बैंक वाज फाउंड इन पासबुक ओनली. सो पासबुक में ही एंट्री है. कैश बुक रिमेन्स फ्लैट. 170 rupees is income. So passbook goes up, cash book flat. Arrow goes up. Normally we add, but here we subtract because it's overdraft. Then a check of 3850 received from a customer in full settlement of 4000. What do you mean by received from a customer in full settlement of 4000? What's that? 150 rupees? Discount allowed. Discount allowed, obviously. तो 3850 का चेक आया था इन फुल सेटलमेंट ऑफ 4000 वाज एंटर्ड इन द बैंक कॉलम ऑफ द कैश बुक इंक्लूसिव ऑफ डिस्काउंट. द चेक वाज क्रेडिटेड बाय द बैंक इन मार्च 2014. कैन यू टेल मी व्हाट हैज हैपेंड ओवर हियर? इन कैश बुक वी हैव टू ऐड बाय 4000 बट इन पासबुक ओनली बाय 3850. परफेक्ट. कैश बुक में इंक्लूसिव ऑफ डिस्काउंट, इट शुड हैव बीन एक्सक्लूसिव ऑफ डिस्काउंट. बराबर है ना, हम लोग करते थे ना, याद है कैश बुक में एंट्री करते थे. डिस्काउंट अलाउड टू पार्टी यूज टू गो इन जर्नल प्रॉपर एंड बैंक टू डेटर यूज टू गो इन कैश बुक. 3850 करना, हमने गलती से 4000 कर दिया. अभी बैंक ने तो क्लियर किया है ये चेक, बैंक थोड़ी वो गड़बड़ करेगा. बैंक का तो चेक का अमाउंट देखेगा, 3850 उतने से क्लियर करेगा चेक को. सो यू एड द डिफरेंस दैट इज 150 रुपीज. एड द डिफरेंस दैट इज 150 रुपीज. दैट क्लियर? Then let's proceed for the 8th one. Do we have next? 173850. A check of 9500 dated 13th April 2014 was issued to a creditor in March 2014 and was entered in the cash book. What kind of check is this? What kind of check is this? Can you tell me? 13th April ka dated check aapne March mein issue kiya. kind of check it is called as, इसको एक नाम होता है, आगे वाली डेट का चेक जब आप इश्यू करते हो. याद है हमने कैश बुक करते वक्त शायद एक बार बोला भी था, क्या बोलते हैं? पोस्ट डेटेड चेक. दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज अ पोस्ट डेटेड चेक. पोस्ट डेटेड चेक जनरली आप बिजनेस में जानबूझ के देते हो. ओके, सपोज मेरे बैंक में आज बैलेंस नहीं है और मुझसे कोई चेक मांगने आ गया, तो मैं 10 दिन आगे की डेट डाल के चेक दे दूंगा. मैं 10 दिन आगे का डेट डाल के चेक दे दूंगा. मैं उसको बोल, अभी उसको मैंने आज आज डेट क्या है, आज टुडे सपोज 7th ऑफ मार्च, आई विल गिव हिम अ चेक ऑफ 17th मार्च और 8th ऑफ मार्च आई विल गिव हिम अ चेक ऑफ 18th मार्च. सो बिफोर 18th मार्च कैन यू डिपॉजिट इट इन द बैंक? इज इट पॉसिबल? हेलो, कैन यू डिपॉजिट अ चेक डेटेड 17th मार्च बिफोर दैट इन द बैंक? No. तो यहाँ पर हमने पोस्ट डेटेड चेक इश्यू किया हुआ है क्रेडिटर को, 13 अप्रैल का डेट वाला चेक है. तो आइडियली अपने को एंट्री 13 अप्रैल को पास करनी थी, लेकिन हमने तो आज ही कैश बुक में पास कर दी. हमें बड़ी घाई थी, हमने कैश बुक में आज ही चेक इश्यू की एंट्री पास कर दी. तो हमारा कैश बुक नीचे चला गया, कैश बुक नीचे चला गया बाय 9500. व्हाट अबाउट पासबुक? व्हाट अबाउट पासबुक? कैन द पासबुक क्लियर दिस चेक इन द मंथ ऑफ मार्च? इज इट पॉसिबल? नॉट पॉसिबल. चेक पे डेट अगर 13th अप्रैल है तो 13th अप्रैल से पहले बैंक उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा. एंटी डेटेड चेक इज फाइन. एंटी डेटेड इज मतलब पिछला डेट का, पोस्ट डेटेड मतलब आगे का डेट. एंटी डेटेड इज फाइन. मैं आज 8th मार्च है, 1st मार्च का आपको चेक दे सकता हूँ, 28th फरवरी का दे सकता हूँ, 25th फरवरी का दे सकता हूँ, उसमें कोई प्रॉब्लम.
एंटी डेटेड चेक इज फाइन, बट पोस्ट डेटेड चेक उस दिन से पहले बैंक एक्सेप्ट नहीं करेगा. So 9500 arrow moves upwards. Normally we add, here we subtract. Okay. Next one is upcountry check of 2500. Upcountry matlab outer states ka aaya hua check, foreign country ka aaya hua check. Upcountry check of 2500 sent to the bank for collection was recorded in the cash book properly, but the passbook showed an entry of 2490 after deduction of bank charge. What is the problem area here? What has happened? कौन से बुक में एंट्री आया हुआ है? बोलो. Both the books. The entry has come, but the difference is how much? 10 rupees. Only 10 rupees का difference है वो bank charges का. Bank charges bank ने काटा है, हमने record नहीं किया. Only 10 rupees of bank charges. Okay. Next one is very, very important one. Dekho the answer. Two checks of 3000 and 3700 were issued from current account and personal savings account. Do check issue hue the. Kitne ke? 3000 ke aur 3700. 3000 ka tha from current account, 3700 ka tha from savings account. Respectively. However, the amount of 3700 was also entered in the cash book. तो कैन यू टेल मी कैश बुक ऊपर गया कि नीचे गया पहले? ये तो बोलो. इश्यू किया हुआ नीचे गया और कितने से गया? 3,700. एक्चुअली दोनों चेक की एंट्री कैश बुक में डाल दी है. बिजनेस के कैश बुक में कौन से चेक की एंट्री आनी चाहिए? करंट अकाउंट. वो तो आया ही है, उसके साथ सेविंग्स वाला भी डाल दिया. तो दिस हैज गॉन डाउन बाय 6,700. What about the passbook? What will you assume about passbook? 3,000 से नीचे गया. Why are we assuming के 3,000 से नीचे गया? ऐसा भी तो assume कर सकते हैं कि flat है. We are assuming that one mistake. We have to assume that if no information is given, there's only one mistake possible. Okay. Second mistake assume मत करना कि passbook में अभी तक enter नहीं. एक मिस्टेक हो चुका था. व्हाट वाज द मिस्टेक ऑलरेडी हैपेंड? दैट वाज द इंटर द बुक द सेविंग्स का चेक आल्सो केम इन द बिजनेस का कैश. सेविंग का चेक जो इश्यू किया है वो सेविंग्स वाला पर्सनल कैश बुक में. अभी मेनी ऑफ द हाउसेस डोंट मेंटेन दैट, पर्सनल कैश बुक में जाना चाहिए. ओके. वो गलती से आपने बिजनेस के कैश बुक में डाल दिया. तो बिजनेस कैश बुक वेंट डाउन बाय 6,700. पासबुक इज going down by only 3000 because bank will only clear current account check. Bank ko kya lena? Savings account ka check kaun sa bank clear karega? Savings account ka check will be cleared by which bank? Savings wala bank, right? Suppose I have two accounts. My savings account is in Bank of Baroda. My current account is with Kotak Mahindra. So Kotak Mahindra bank will clear all the current account checks. Bank of Baroda will clear all the savings account checks, right? Kotak Mahindra में मैं अगर saving का डाल दूँ तो वापस आ जाएगा bounce होकर. थोड़ी clear करने पर. जिस bank में आपका खाता है, जिस bank में आप deposit issue करोगे, वही bank आपका deposit करोगे तो clear करेगा, issue करोगे तो सामने वाले party से बात करके clearance house से debit करेगा. But same bank होना चाहिए. तो यहाँ पे subtract 3,007. The difference amount is 3,007. Then we come to the next one. A sum of 946 received from a customer in cash was entered in the bank column of cash book by mistake. क्या गड़बड़ हो गई? कौन से बुक में एंट्री आई होगी? 946 कैश में आया था, गलती से हमने बैंक कॉलम में डाल दिया. बात समझ आई? करना था कैश कॉलम में, डाल दिया बैंक कॉलम में. तो बैंक में डाला मतलब कैश बुक गोज अप. पासबुक में ऑब्वियसली कैश का तो एंट्री आएगा नहीं, उसमें तो चेक डिपॉजिट करोगे या फिर बैंक में कैश डिपॉजिट करोगे तब जाके एंट्री आएगी. आपको फलाना टीम का थर्ड पार्टी से कैश है, उसको बैंक से कोई लेना देना है नहीं. दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू मेनी टाइम्स दिस गोज लाइक अ ब्लैक ट्रांजैक्शन. ओके. जो आप कैश में करते हो वो बैंक तक पहुंचता ही नहीं है. सो दोज आर ऑल ब्लैक एंट्रीज, इसमें आप टैक्स इवेड कर सकते हो. दिस इज प्लस 946.
And then the cost of checkbook of rupees 10 was entered in passbook only. So passbook goes down, cash book remains flat. So add 10 rupees. The last one is a transfer of 4,000 from current to savings account was entered in the passbook on 27th March. But Bipin received an intimation from the bank only on 3rd April. Kaun sa book mein entry aaya hai yahan pe? Which book the entry has come from? Passbook. And it had gone up or down. It is current to savings. Down. Current to savings. Apna account yahan pe current wala hai. What if it was savings to current? Upar jata. Oh. What if it was current to FD? Down. And what if it was FD to current? Up. अपना फोकस करंट अकाउंट पे होना चाहिए. करंट अकाउंट से गया मतलब नीचे, करंट अकाउंट में आया मतलब ऊपर. और पासबुक को पता चला है क्योंकि पहले बैंक ने एंट्री की है. कैश बुक फ्लैट रह गया, अभी तक पता नहीं चला. थर्ड अप्रैल को पता चला. एरो मूव्स डाउनवर्ड्स. नॉर्मली वी सब्ट्रैक्ट और वी ऐड. कैन यू टेल मी द फाइनल आंसर? इट विल बी इन कैश बुक, राइट? सॉरी, पासबुक. करंट टू सेविंग वाज एंटर्ड इन पासबुक. कैशबुक में किया ही नहीं. एनीवन हैज कैलकुलेटेड द फाइनल आंसर? 2500 माइनस 3 माइनस 500 प्लस 500 नलिफाइड माइनस 125 प्लस 1800 प्लस माइनस माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस प्लस प्लस. कैलकुलेट. पॉजिटिव नेगेटिव क्या आ रहा है देखो. टाइम क्या है? प्लस माइनस कॉमन. But it's coming negative. How much? 4525. Wait, I'm checking. Minus 5. 16. Two, eight, seven, five, two, eight, seven,
2829 is that the answer. Or I'm getting 3579. 3579. Sir, 3579. Even I count. 3579. Chalo, do jan ko tum mila. Virutva, you check. 3579. Positive or negative? Negative. Negative. 3579. Negative aa raha hai, matlab kya? You started with overdraft, and it's a negative answer. Matlab it is now bank. Balance as per passbook. No, not debit. Bank balance as per passbook. What is bank balance as per passbook? Credit balance. It's your credit balance as per passbook. Got it? So credit balance as per passbook. Come to question number 7. Leave two sides for statement. Iska statement bada hoga. Two sides for statement you have to leave. 3579 check kar lo answer. Come to 7th one. Monish, 30th June. Doing it for the month of June. The books of Monish. Credit balance as per cash book. What does that mean? What is credit balance as per cash book? Overdraft. Overdraft as per cash book, that is 5,000. We move from cash book to passbook with overdraft. Okay. Checks deposited into the bank during June 2014. Now, these are also multiple checks. Just break them down. Checks deposited are of 5,000, out of which one check of 1,000 could not be credited by a bank as there was a difference between amount in words and figures. So, 1,000 ka check credit nahi ho paya. So, kya iska entry passbook mein aaya hoga? Nahi aaya. Cash book mein to aaya hoga, deposited check tha. वर्ड्स और फिगर्स अलग थे तो क्रेडिट नहीं हुआ तो बाउंस हो गया बेसिकली डिसऑनर फ्लैट रह गया पासबुक. अनदर चेक ऑफ 500 वाज स्टेल एंड रिटर्न डिसऑनर्ड. व्हाट डू यू मीन बाय स्टेल चेक बासी. हाउ डज द चेक बिकम बासी? उसका डेट चला जाएगा. हाउ मेनी मंथ्स? 3 months. 3 months हैव बीन एक्सपायर्ड. ओके, 3 months एक्सपायर होने के बाद इट्स कॉल्ड एज अ स्टेल चेक. ये भी डिसऑनर हो गया, ये भी पासबुक बैंक ने एक्सेप्ट नहीं किया, रिटर्न कर दिया. आउट ऑफ द रिमेनिंग चेक्स ऑफ 2000 वर क्रेडिटेड बाय द बैंक टिल 30th ऑफ जून. तो 2000 के चेक्स क्रेडिट हो चुके हैं टिल 30th ऑफ जून. व्हाट विल यू अज्यूम अबाउट द रेस्ट? रेस्ट आर स्टिल लेफ्ट. कितना बाकी है? 1500 का चेक्स अभी भी बाकी. 1500 का चेक्स अभी भी बाकी. What will you assume about those checks? Have they been credited in the month of June or not yet? Not yet. Why do you think this way? Yes. Socho. Dekho, hamesha जो लास्ट पार्ट होता है ना क्वेश्चन का, जब भी चेक्स का मल्टीपल चेक्स का क्वेश्चन होगा तो उसका लास्ट पार्ट पढ़ेगा, एकदम एंडिंग पार्ट ऑफ द क्वेश्चन. व्हाट हैव दे गिवन इन द एंडिंग पार्ट? कि दीस फलाना डिम का चेक्स वेयर क्लियर्ड इन द मंथ ऑफ जून. यस, ऐसे क्वेश्चन खत्म हो रहा है तो अज्यूम करने का कि रिमेनिंग चेक्स आर नॉट क्लियर. ऑलवेज द ऑल्टरनेटिव. ओके, अगर लास्ट पार्ट में दिया था, ऐसा दिया होता कि 30th जून तक ये चेक्स आउट ऑफ द रिमेनिंग 2000 वर नॉट क्लियर टिल 30th जून, ऐसा दिया होता तो हम लोग अज्यूम करते हैं कि रिमेनिंग हैव बीन क्लियर. आर यू अंडरस्टैंडिंग? रीड द लास्ट सेंटेंस ऑफ दैट पार्ट, चेक्स वाला क्वेश्चन का लास्ट पार्ट पढ़.
पूरा क्वेश्चन का लास्ट नहीं, वो फर्स्ट वाले का बी पॉइंट का लास्ट लाइन, बी पॉइंट का लास्ट लाइन पे क्या दिया है, 2000 का चेक्स वर क्लियर्ड बिफोर 30th June, तो बैलेंस चेक्स वेर नॉट क्लियर. अगर 2000 का चेक्स वर नॉट क्लियर टिल 30th June ऐसा दिया होता तो बैलेंस चेक्स वुड हैव अज्यूम्ड हैव बीन क्लियर. ओके, जो भी लास्ट लाइन पे दिया है बैलेंस के लिए उसका ऑपोजिट अज्यूम कर. इज दिस क्लियर? ये थंब रूल ही है, मतलब ये अज्यूम्ड है. अभी आप आगे बीआरएस में भी बहुत बार आते रहता है ये क्वेश्चंस में भी. लास्ट पार्ट पढ़ने का, मल्टीपल चेक्स में हमेशा लास्ट पार्ट पढ़ने का. अगर लास्ट पार्ट में है क्लियर हुआ है तो बाकी का क्लियर नहीं. तो यहाँ पर ये 2000 वाला अपना कंसर्न नहीं है, 1000 का है, 500 का और 1500 का है. तो कहना चाहिए कैश बुक हैज गॉन अप बाय 15 + 15 = 3000. इन तीनों को आपको अलग अलग करना है, अलग अलग कर सकते हो. ऑल द थ्री चेक्स यू कैन शो सेपरेटली, 1000 अलग, 500 अलग, 1500. ओके, सी द नेक्स्ट वन. चेक्स इश्यू ड्यूरिंग द मंथ आर ऑफ 4000, इश्यू चेक्स आर 4000, मतलब ऑब्वियसली कैश बुक में एंट्री आया है सबका. आउट ऑफ इट वन चेक ऑफ 400 इश्यू टू एन अप कंट्री पार्टी वॉज लॉस्ट इन ट्रांजिट, तो क्या इसकी एंट्री पासबुक में आई है 400 वाले चेक की? सवाल ही नहीं है, रास्ते में ही घूम गया. वन चेक ऑफ 600 इश्यूड इन फेवर ऑफ मिस्टर शॉ इंस्टेड ऑफ शाह एंड वाज डिसऑनर, ये शॉ शाह हो गया, नाम में गड़बड़ हो गई, तो क्या ये चेक क्लियर हुआ होगा बैंक में? ये भी क्लियर नहीं हुआ होगा, ये भी बाउंस हो गया. एंड आउट ऑफ द रिमेनिंग 3 checks of 400 each were presented for payment by the parties till 30th of June. 3 checks of 400 मतलब 1200 के चेक जून तक प्रेजेंट हो चुके हैं, तो बचे कितने? 1800 के लिए क्या अज्यूम करो, क्या ये प्रेजेंट नॉट डिपॉजिटेड? ये सामने वाले पार्टी ने डिपॉजिट नॉट येट प्रेजेंट. क्यों मैंने ऐसा अज्यूम किया समझा अभी? क्योंकि मैंने लास्ट लाइन पढ़ा, लास्ट लाइन पे क्या दिया था कि 3 checks of 400 वर क्लियर, तो रिमेनिंग चेक्स वर नॉट क्लियर. तो इसमें अपना प्रॉब्लम एरिया क्या, ये 1200 तो को इग्नोर करो, 4 + 6000 = 1800, दैट इज 2800, द कैश बुक गोज डाउन एंड -2800. इज दिस क्लियर? ऑल ऑफ यू गॉट दिस? समझा? ये थे आपके चेक्स की स्टोरीज. फिर जाते हैं नेक्स्ट वाले पे. बैंक पासबुक शोड अ डेबिट एंट्री फॉर इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट फॉर द लास्ट 6 months, 190. सेम वाज आल्सो एंटर्ड इन द बैंक कॉलम ऑफ द कैश बुक बट ऑन द रिसीट साइड. बैंक 6 महीने में चार्ज कर रहा होगा इंटरेस्ट, तो अभी वो एंट्री आई है पासबुक में. 190 rupees की एंट्री पासबुक में भी है, कैश बुक में भी, बट गड़बड़ क्या हो? Cashbook balance is increased and passbook balance has decreased. Passbook balance has decreased, debit entry. Cashbook also should have gone down, but हमने क्या कर दिया? Opposite side पे कर दिया. याद है पहले भी example क्या था? Opposite side. Opposite side मतलब क्या? Payment का receipt, receipt का payment. नीचे जाने के बदले ऊपर चला गया. So what is the gap now? 380 plus हो जाएगा 380. The gap is doubled. The gap is doubled. अच्छा, वो 6 months देख के कंफ्यूज मत होना. 6 months, 3 months, वो 6 महीनों की एंट्री नहीं है, 6 महीने की 7th में. जिस दिन पे एंट्री हुई है वो जून में हुई है, 6 month का 7th में एंट्री. 3 महीने का बैंक चार्जेस, 3 महीने का इंटरेस्ट, 6 महीने का इंटरेस्ट, एंट्री एक साथ होती है, पूरे साल का डिविडेंड, एंट्री एक साथ होती है. इन पर्टिकुलर अपने को तो एक्चुअल अमाउंट ही लेना है, 190 rupees. समझा? ये वाला ऑपोजिट साइड मतलब रिसीट साइड में ऊपर चला गया, नीचे जाने के बदली. मिस्टर सौरभ अ कस्टमर डिपॉजिटेड 1040 इनटू द बैंक अकाउंट ऑफ मिस्टर मोनिश फॉर विच नो एंट्री अपीयर्ड इन द कैश. कौन से बुक में एंट्री आया होगा? पासबुक में आया है, कैश बुक में नहीं आया. बराबर, नॉर्मली वी ऐड और वी सब्ट्रैक्ट 1040 मोनिश वाला चेक. ये भी खाली एक बुक में है. As per the standing instructions by Mr. Monish, bank had collected a dividend of 400 which was recorded in cash book as 40 rupees. So bank ne collect kar liya hai, humne bhi record kiya hai, lekin humne galti se
40 कर दिया तो द गैप इज हाउ मच 360 रुपीज नाउ इज दैट राइट 360 रुपीज का गैप हो गया बैंक ने कलेक्ट किया पासबुक में हुआ है हमने भी रिकॉर्ड किया कैश बुक में 40 रुपीज अमाउंट इज बोथ वेंट अप वन वेंट अप बाय 400 द अदर वन बाय 40 बैंक कॉलम ऑफ कैश बुक ऑन द रिसीट साइड वाज एडेड शॉर्ट क्या करोगे रिसीट एडेड शॉर्ट याद आ रहा है कुछ कास्टिंग है बैलेंस विल गो डाउन बैलेंस विल गो डाउन बेसिकली रिसीट ऑन द कार मतलब पेमेंट बढ़ गया एक ही बात है तो पैसा आया कि गया गया so balance goes down by 200 got it receipt over cash matlab upar receipt under cash matlab niche payment over cash matlab niche payment under cash matlab upar sorted so arrow moves upwards normally we add here we subtract 200 rupees what next we have debit entry in the passbook for bank charges for 20 was made in the cash column of cash book which column are we supposed to record the entries bank column बैंक कॉलम गलती से हमने कैश कॉलम में कर दी और कैश कॉलम में कर दी तो नो एंट्री अब बीआरएस को तो इफेक्ट नहीं करेगा तो प्लस 20 रुपीस जो फाइनल आंसर बैंक बैलेंस एज पर पासबुक 12,200 बैंक बैलेंस एज पर पासबुक 12,200 नेगेटिव आ रहा है ना 12,200 हाँ नेगेटिव आ रहा है आपको आंसर चेक कीजिए 12,200 इज नेगेटिव चेक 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 बोलो पूछे बेटला नेगेटिव 12,200 आई वांट यू ऑल टू ट्राई द फर्स्ट प्रॉब्लम ऑन योर ओन इसके लिए एक साइड छोड़ दो स्टेटमेंट का नो सर एक्चुअली आई मेड अ मिस्टेक 800 लेना था एक मिनट ये रॉन्ग है देखो क्या आ रहा है 5 plus 3, 8, minus 2, 6, 5,200, 4,000, 4,000, exact 4,000 positive आ रहा है, is that right? Exact 4,000 is positive answer. Answer should be 4,000 positive. Is that right? Not getting? 5 plus 3, 8. 8 minus 2,800 is 5,200. 5,200 plus 380, 5,580, 4,540, 4,180, 3,980. लीव असाइड आफ्टर दिस पॉजिटिव है तो बैंक ओडी ओडी से चालू किया पॉजिटिव है तो ओडी नॉर्मल से चालू किया तो नॉर्मल ओडी से चालू किया तो ओडी ओडी एज पर पासबुक इज डेबिट बैलेंस बराबर है लीव असाइड फॉर स्टेटमेंट वन साइड इज इनफ ट्राई द फर्स्ट वन ऑन योर ओन फर्स्ट वन में ना दोनों बैलेंस दिया हुआ कैशबुक का भी है पासबुक का भी आपकी मर्जी कहीं से भी कहीं जाना ओके कहां से कहां जाओ बोल लो कहां से कहां जाओगे पासबुक का दिया है क्रेडिट बैलेंस 14,500 और कैशबुक का दिया 9,000 कहां से कहां जा रहे हो सब लोग एक ही करो कैशबुक टू पासबुक कैशबुक टू पासबुक जाना है इजी वाला चलो कैशबुक टू पासबुक वो भी इजी है खाली साइड चेंज हो जाता है पासबुक कैशबुक टू पासबुक करो सब लोग 9,000 वुड बी योर स्टार्टिंग पॉइंट एंड योर फाइनल आंसर शुड बी 14,500 कम ऑन ट्राई लीव असाइड देन स्टार्ट विद द फर्स्ट लास्ट वाला भी है ए बी सी और डी भी है डी वाले पे नंबर नहीं दिया एज पर काजल इंस्ट्रक्शन डी वाला भी है ए बी सी डी चार तो दिमाग लगाओ कम इन सेकंड
9 से चालू करो, 14,500 मिलना चाहिए। Getting it? Any doubts? Check वाला समझा, multiple check वाला? Checks of 18,700 were issued by Kajal. Out of it, checks of 2,000 were not presented. But CB goes down, PB flat. Then another check of 6,000, though entered on the payment side of cash flow, was not sent to the concerned creditor. Ye bhi CB goes down, PB flat. Or remaining check ka kya kuch diya nahi. So assume karna ki wo clear ho gaya. Looking at the last part of the question. लास्ट पार्ट में अगर दिया है कि क्लियर नहीं हुआ तो रिमेनिंग चेक्स अज्यूम टू बी क्लियर। चेक ऑफ 2,600 रिसीव्ड एंड डिपॉजिटेड वाज एंटर्ड ट्वाइस इन द कैश फ्लो, सीबी गोज अप बाय 5,200, पीबी गोज अप बाय 2,600। इन्वेस्टमेंट क्रेडिटेड बट नो एंट्री वाज पास्ड, तो पासबुक गोज अप बाय 500, कैश बुक इज फ्लैट। काजल्स इंस्ट्रक्शन, बैंक मेड अ पेमेंट टुवर्ड्स 400, सो पासबुक गोज डाउन एंड कैश बुक। Then, पहले वाले में ध्यान रखना है, आउट ऑफ 18,700 एंट्री 8,000 के जो चेक्स हैं वो क्लियर नहीं हुए, बाकी 10,700 क्लियर हो गए। वो अजम्पशन था ना, अभी लास्ट पार्ट वाला जो एक्सप्लेन किया। आ जाओ फोर्थ प्रॉब्लम पे। फोर्थ प्रॉब्लम इज एंटायरली, फोर फाइव और सिक्स आपको पूछे नहीं जाते हैं। फोर फाइव और सिक्स आर फोकसिंग ऑन वन पर्टिकुलर पार्ट, जैसे कि फोर्थ इज फोकसिंग एंटायरली ऑन चेक्स का प्रॉब्लम, फाइव इज फोकसिंग ऑन योर ट्रांसफर एंड मिस्टेक्स, एंड सिक्स इज फोकसिंग ऑन कास्टिंग एरर्स। सो फोर फाइव एंड सिक्स आर इंडिविजुअली फोकसिंग ऑन वन टाइप ऑफ डिफरेंस ओनली, ऑल वेराइटीज कवर्ड इन वन सिंगल सम। फोर्थ सम, prepare a BRS as on 31st December 14. Credit total of bank statement. What is a bank statement? Bank statement ka matlab? Hello? Passbook. Passbook. Credit total of bank statement. Bank statement is nothing but passbook. What is credit total? Normal or overdraft? Normal balance. So we move from passbook to cash book with a normal balance. Okay. Check of 10,000 sent to the bank for collection, of which 8,000 are collected in January. We are doing it for the month of December. 10,000 ke check bank tak gaye, so CB goes up. Out of which 8,000 were collected in Jan. So December mein kitne collect hua? How many are collected in the month of December? Only 2,000. So plus 8,000. So January वाले हैं वो different है। December वालों की तो entry दोनों book में आ गई। जो दोनों book में entry आ गई है उसका तो झंझट ही नहीं है।
वो तो वैसे भी आनी थी, दे विल नॉट अफेक्ट द बैलेंस, राइट। जो नेक्स्ट मंथ में चलेगा वो आपके बैलेंस को अफेक्ट कर लेंगे, एक बुक में एंट्री आई है दूसरे बुक में नहीं आएगी। सेकेंड वन, चेक्स ऑफ 10,000 ड्रॉन ऑन पार्टी ऑफ विच 8,000 आर प्रेजेंटेड इन दिसंबर। ड्रॉन मतलब क्या? डिपॉजिटेड इश्यू। कैश बुक गोज डाउन बाय 10 एंड 8,000 वर प्रेजेंटेड इन दिसंबर। So passbook goes down but by 8,000. So this time, how much will you subtract? So only 2,000. Is this clear? Will be subtracting but only 2,000. That's the different point, different part. Check of 500, 600, 700 are deposited, of which check of 500 was presented. 5, 6 plus 7 hota hai 1800. 1800 ka deposit ho gaya hai, of which check of 500 was presented in January and check of 600 dishonored. 500 January mein hai, 600 dishonored. What about 700? Next month. It got clear. Clear ho gaya. Clear ho gaya ki clear nahi hua? Clear ho gaya. Kyun aisa assume kar rahe? Because January. Kyunki wahan pe diya hua hai na, last part mein dishonor hua hai. Matlab wo clear nahi hua hai. Remaining wala clear ho gaya. Out of 1800, only 700 have been cleared. So plus 1100, the difference amount of 1100 ho jayega. Checks of 400, 300 and 200 were issued. Issued matlab cash book goes down. Out of which a check of 200 was lost in transit. So ye bhi nahi pahuncha bank tak. 300 was presented in December. So what about 400? Presented in January. तो December में सिर्फ 300 का ही present हुआ है, तो minus 600. क्यों मैं ऐसा assume कर रहा हूँ? Last part पे focus करो, last part. Last part पे क्या दिया है कि 300 were presented in December. मतलब 400 were not presented. December में खाली 300 की entry है, बाकी 200 वाला तो पहले ही घूम गया है, उसका तो entry नहीं है passbook. समझ रहे? कैश बुक में सबका एंट्री आएगा, टोटल चेक्स डिपॉजिटेड इश्यूड, पहले सबका एंट्री कैश बुक में तो करी देने। फिर आता है चेक ऑफ 8,000 डिपॉजिटेड इन द बैंक ऑफ विच 1,000 वाज कलेक्टेड। 8,000 का चेक डिपॉजिट किया है, 1,000 वाज कलेक्टेड। चेक ऑफ 800 वाज डिसऑनर्ड एंड ऑफ द रिमेनिंग। तो मैं इसका ब्रेकअप कर लेता हूँ, थोड़ा इजी पड़ेगा। 8,000 का चेक है, उसमें से 1,000 का चेक वॉज कलेक्टेड, तो दोनों बुक में एंट्री आ गया। 800 का चेक वॉज डिसऑनर, तो कैश बुक में पासबुक में नहीं है। एंड ऑफ द रिमेनिंग 2,200 वर कलेक्टेड, तो फिर बचे कितने हैं? बचे 4,000 बच गए, राइट। 4,000 का क्या अज्यूम करोगे? क्या ये कलेक्ट हुए हैं सेम मंथ में कि नहीं? Not collected. क्यों ऐसा? क्योंकि the previous item said that they have been collected. The last part of the transaction said that 2,200 have been collected. ध्वनि को समझ रहा है? ध्वनि उदेशी, are you there? ध्वनि, sleeping or are you understanding? The last part said that they have been collected. So the balance है not been collected, okay? So ये दोनों अपना concern नहीं है, अपना concern is only 4,800. तो 4,800 is a different amount, वैसे कर सकते हो, सीधा 4,800 का ही entry कर देता हूँ मैं, easy पड़ेगा। 4,800 से cash book goes up, passbook flat, तो plus 4,800. Sixth वाला देखो क्या दिया है। चेक्स ऑफ 10,000 आर ड्रॉन, ड्रॉन मतलब इश्यू, 10,000 के चेक्स इश्यू किए हैं, उसमें क्या दिया है अभी? आउट ऑफ विच 2,000 वर नॉट प्रेजेंटेड ड्यू टू टेक्निकल रीजन, सो 2,000 के चेक्स प्रेजेंट नहीं हो पाए। 3,000 वर प्रेजेंटेड इन जनवरी, वी आर डूइंग इट फॉर द मंथ ऑफ दिसंबर, तो ये भी नहीं हो पाए। व्हाट विल यू अज्यूम अबाउट द रिमेनिंग 5,000 का चेक? Cleared. ये they have been cleared. Okay, the last part
says that they have not been cleared. The 3000 wala and 2000 wala have not been cleared. The last part said they have not been cleared. So, uske aage assume karna clear. The concern amount is only 5000 se. 5000 se cash book goes down, passbook fly. Normally we subtract, and this is normal only. So we subtract 5000. समझ रहा है ये assumption last part वाला? लास्ट पार्ट में अगर क्लियर हुआ है तो बैलेंस नहीं हुआ है, लास्ट पार्ट में नहीं हुआ तो बैलेंस हो गया है. पढ़ो आगे. चेक ऑफ 1,800, 900 आर डिपॉजिटेड. 1 + 8, 18 + 9, 2700 हैव बीन डिपॉजिटेड. तो सीबी गोज अप. बट आउट ऑफ विच 1000 इज कलेक्टेड ऑन 31st December. तो ये क्लियर हो गया है. 800 ऑन फर्स्ट डे, 900 ऑन सेकेंड डे. तो इस महीने में खाली 1000 ही क्लियर हुआ है. तो प्लस 1700 इज योर आंसर. मतलब ये क्लियर नहीं हुआ. 4000 का लॉस्ट इन ट्रांजिट, ये भी नहीं हुआ. एंड अनदर चेक ऑफ 1500 वॉज डिसऑनर्ड, ये भी नहीं हुआ. तो इज देर एनी एंट्री इन द पासबुक फॉर एनी ऑफ दोस चेक? तीनों प्रेजेंट नहीं हो पाए तो पासबुक फ्लैट है. तो दिस विल बी -6000. गॉट दैट? ऑल द थ्री चेक्स वेर नॉट प्रेजेंटेड टू द बैंक ड्यू टू सम ऑफ द अदर रीजन. व्हाट्स योर फाइनल आंसर? नेगेटिव आ रहा है सर. हाँ सर, ओवरड्राफ्ट 2800 का नेगेटिव आ रहा है मेरे को. दैट राइट? 2800 का बैंक ओवरड्राफ्ट एज पर कैश बुक. चेक. 2800 का ओडी सर. आई एम गेटिंग बैंक बैलेंस है. अरे एक मिनट, मैं 1000 लिया ही नहीं हूँ ऊपर वाला. 1800 नेगेटिव आ रहा है. 18, सॉरी व्हाट? आई एम गेटिंग बैंक बैलेंस नॉर्मल आ रहा है. 1 + 8, 9; 9 - 2, 7; 7 + 1, 8,100; 7,500; 11, 12,300; 12,300 - 5. बैंक बैलेंस 3000. हाँ, 7,300, 9,600. लास्ट सम, सम नंबर 5. लीव असाइड फॉर स्टेटमेंट. सम नंबर 5 पे आ जाओ. फिफ्थ सम. प्रिपेयर अ बीआरएस एज ऑन 30th of November 2014. क्रेडिट बैलेंस इन कैश बुक. व्हाट इज क्रेडिट बैलेंस इन कैश बुक? नॉर्मल और ओवरड्राफ्ट? Overdraft. So we are moving from cash book to passbook with an overdraft. Cash book to passbook with an overdraft. Okay. Amount of 3000 transferred from savings to current not recorded in cash book. दूसरा वाला अलग अलग करो. पहले amount of 3000 transferred from savings to current not recorded in cash book. तो क्या हुआ होगा? Can you tell me? Savings to current है मतलब पासबुक में आया, कैश बुक में नहीं आया. पासबुक गोज अप और डाउन? बोलो. अप, राइट? दिस इज 3000. तो ओडी है तो -3. और उसके आगे दिया है 4000 रुपीज ट्रांसफर फ्रॉम करंट टू एफडी रिकॉर्डेड ऑन द रिसीट साइड ऑफ कैश. यहां पे क्या हुआ है? करंट टू एफडी मतलब क्या? पासबुक गोज अप और डाउन?
करंट टू एफडी में क्या होगा, पासबुक गोज डाउन बाय 4000, राइट। कैशबुक भी नीचे जाना चाहिए था, गलती से ऊपर चला गया, रिसीट साइड पर रिकॉर्ड कर दिया। गैप इज डबल, सो प्लस 8000 प्लस 8000, इज दिस क्लियर। तो पहला वाला था माइनस 3, दूसरा वाला था प्लस 8, द गैप इज डबल्ड लेफ्ट टू राइट, डबल गैप। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन इज चेक ऑफ 1000। पहला वाला समझा सबको, ऑपोजिट साइड पे रिकॉर्ड कर दिया था हमने गलती से। सेकेंड वाला देखो अभी, चेक ऑफ 1000 इश्यूड फ्रॉम करंट अकाउंट एंड 1200 फ्रॉम सेविंग्स अकाउंट, द अमाउंट्स वेर इंटरचेंज्ड इन कैश बुक। तो कैश बुक में कौन सा चेक रिकॉर्ड हो गया गलती से, सेविंग्स वाला, दैट इज 1200 वाला। तो ये नीचे चला गया, 1200 से इश्यूड है। बैंक कौन सा चेक क्लियर करेगा या बैंक फ्लैट रह जाएगा, व्हाट विल यू अज्यूम अबाउट? इट विल क्लियर द 1000 चेक। Bank will clear, but which check? 1000. Why 1000? Because that is the original check. That is the original current account wala check. But why do we assume that bank has cleared this check? Again, one mistake. Only one mistake you have to assume it is possible. Ek mistake already ho chuka hai, interchange wala logic samjha. Aapne savings ka check current ke cash book mein daal diya. Current ka savings mein daal. हम लोग तो करंट पे ही फोकस कर, ये वाले कैशबुक में कौन सा चेक आ गया 1200 का, और बैंक कौन सा क्लियर करेगा 1000 वाला जो करंट वाला, अज्यूम करना कि क्लियर हो गया है, क्योंकि वन मिस्टेक इज ओनली पॉसिबल। तो यहाँ पे माइनस 200 इज द नेट इफेक्ट, इज दैट राइट। नेक्स्ट वन, डिस्काउंट कॉलम ऑफ द कैश बुक ऑफ द डेबिट साइड वॉज ओवर कास्टेड एंड कैश कॉलम ऑफ द कैश बुक वॉज अंडर कास्टेड, नो एंट्री। उधर अमाउंट भी नहीं दिया है, आपके इजी करने के लिए अमाउंट अभी मिसिंग है, और वैसे भी एंट्री में नो एंट्री है, क्योंकि वी आर नॉट बॉदर्ड विद अंडरकास्टिंग एंड ओवरकास्टिंग ऑफ डिस्काउंट और कैश और एनी अदर अकाउंट। ओके, पहले भी एक बार आ चुका है, वी आर कंसर्न ओनली विद विच कॉलम का अंडरकास्टिंग ओवरकास्टिंग, बैंक कॉलम। बैंक हैज रॉन्गली डेबिटेड अवर अकाउंट ऑन 20th ऑफ नवंबर, हाउएवर इट वॉज रेक्टिफाइड ऑन 25th नवंबर बाय 100। बैंक ने 25 नवंबर को हमारे अकाउंट में डेबिट कर दिया, लेकिन फिर 20 नवंबर को डेबिट किया, फिर 25 नवंबर को क्रेडिट भी कर दिया 100 से। इज देयर एनी एंट्री? नो एंट्री, दिस इज आल्सो नो, दिस इज आल्सो नो एंट्री। ओके, व्हाई नो एंट्री यू गॉट इट? बिकॉज़ द अमाउंट वर रेक्टिफाइड विद इन 5 डेज, तो एंड बैलेंस में कोई इफेक्ट चेंज आएगा नहीं इसका। Bank had wrongly credited our account on 20th of November. However, it was rectified on 2nd December. 100 rupees. अब क्या होगा? Passbook will go up. Next month. हाँ, so passbook goes up by 200. What about cashbook? Flat. And passbook वापस rectify भी हुआ है, लेकिन next month में होगा। ये महीने के end में नहीं हुआ। ये महीने के end में ऐसे का ऐसा ही रह जाएगा balance. माइनस 200, फर्क समझ आया ऊपर वाले में और इस वाले में? दोनों में रेक्टिफाई हुआ था, लेकिन ऊपर वाले में सेम मंथ में हो गया था, इसके लिए नो एंट्री, एंड नीचे वाले में नेक्स्ट मंथ, इसके लिए इफेक्ट आएगा। चेक डिपॉजिटेड ऑफ 500 कलेक्टेड वॉज रिकॉर्डेड इन द कैश कॉलम ऑफ द कैश बुक, बैंक हाउएवर क्रेडिटेड समबडी एल्सेस अकाउंट, क्या हो गया? No entry. This is also no entry. Why no entry? Did you get it? Because if it was going to be recorded in the cash book, then it is recorded in the cash column. Cash column. Cash column as it is has no effect. In the passbook, bank credited someone else. Someone else. अपना account को credit किया ही नहीं. दोनों ने गड़बड़ कर दिया. Compensating error जैसा हो गया. Cash book में भी हमने किया है, लेकिन cash column में किया है. तो बैंक कॉलम में तो हुआ नहीं है, वी आर कंसर्न्ड विद ओनली बैंक कॉलम, कैश बुक फ्लैट। कलेक्ट भी हुआ है, पासबुक में भी एंट्री होनी चाहिए, लेकिन बैंक ने गड़बड़ी से कोई और अकाउंट क्रेडिट कर दिया, हमारा अकाउंट क्रेडिट हुआ, दिस इज आल्सो नो एंट्री, नो इफेक्ट इन बीआरएस। इसका नोट्स लिखना है, इसका नोट्स लिख लो सब लोग, मेन स्टेटमेंट के नीचे इसके नोट आएंगे नो एंट्री के, तो
थर्ड वाले के लिए, फोर्थ वाले के लिए और सिक्स्थ वाले, नोट्स लिख देना मेन स्टेटमेंट के नीचे जब भी नो एंट्री है। कुछ नहीं है, ओन वर्ड्स में एक्सप्लेनेटरी नोट लिखना नो एंट्री क्यों है, मोर और लेस द रीजन इज सेम दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन। थर्ड वाले में लिख दो, थर्ड वाले में लिख लो डिस्काउंट और कैश कॉलम, डिस्काउंट और कैश कॉलम, कास्टिंग एरर्स विल नॉट हैव एनी इफेक्ट ऑन बीआर। हम लोग रेक्टिफिकेशन करेंगे, जब रेक्टिफिकेशन करते थे पर कैश कॉलम अंडर कास्टेड कैश टू सस्पेंस, डिस्काउंट अलाउड अंडर कास्टेड डिस्काउंट अलाउड टू सस्पेंस, ओवर कास्टेड सस्पेंस टू डिस्काउंट अलाउड, वो रेक्टिफिकेशन में करेंगे। लेकिन बी आर एस में इट इज नॉट अ रीजन ऑफ डिफरेंस, क्योंकि कैश और डिस्काउंट कॉलम वी आर कंसर्न विद बैंक। फोर्थ वाले का लिखो नो एंट्री का नोट, सिंस The bank has rectified the error in same month, in the same month. Bank has rectified the error in the same month, hence no effect in BRS. Closing balance is unchanged, so no effect in BRS. Okay, closing balance will remain unchanged because the rectification was done in the same month. The last one, sixth one, since the check is entered in cash column, it will not have any entry in bank column. Also, since bank has credited another customer's account, hence no entry will appear in passbook as well, hence no effect in BRS, hence no effect in BRS. ओके, नो एंट्रीज आने के चांस बहुत नेग्लिजिबल है, बट सपोज आ जाते हैं तो ऐसा नोट लिख देने। ओके, नॉट इवन इन कैश बुक, नॉट इवन इन पासबुक। ऑन दैट नोट वी स्टॉप। और इन द फिफ्थ वन इट विल बी 100 और 200। द फिफ्थ वन क्या दिया है? Bank is wrongly. अच्छा 100 था क्या? सॉरी, अमाउंट वाज 100 100 है, मैंने गलती से 200 लिख दिया। 100 था, 100 ही आएगा। और मुझे फाइनल आंसर भी बोल दो क्या आ रहा है। सर दिस नोट्स वुड अपीयर इन द फाइनल बीआरएस। यस, फाइनल बीआरएस के नीचे। सो देयर वाज अनदर नो एंट्री इन द थर्ड सम। सो आई थिंक आई फॉरगॉट टू गिव यू द नोट। मैंने बोला था मैं नोट दे रहा हूँ, फिर दिया नहीं था, ऐसा हो गया कुछ। दिया? I'm not written. Not written, हाँ, तो वो मैंने बोला था सम करते वक्त, फिर मिस आउट हो गया। मैं दे देता हूँ, मेरे को पहले इसका आंसर बोल दो क्या आ रहा है। बैंक ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक 6714। एज पर पासबुक 6714 पॉजिटिव। और कौन सा सम था वो? नो एंट्री वाला। क्वेश्चन थ्री। क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन थ्री में नोट लिख दो। नो एंट्री का क्या था उधर? डिस्काउंट कॉलम अभी लिखा ना तुमने, डिस्काउंट कॉलम कास्टिंग एरर विल नॉट हैव एनी इफेक्ट ऑन बीआरएस। डिस्काउंट कॉलम कास्टिंग एरर विल नॉट हैव एनी इफेक्ट ऑन बीआरएस।
सम में एक नो एंट्री थी, डिस्काउंट कॉलम कास्टिंग एरर या कैश कॉलम कास्टिंग एरर विल नॉट हैव एनी इफेक्ट इन पीआर. डिस्काउंट कॉलम कास्टिंग एरर विल नॉट हैव एनी इफेक्ट इन पीआर. अभी इसके भी स्टेटमेंट्स होमवर्क है, लेकिन सब कल नहीं करने हैं, आराम आराम से करो, अठवाड़िया ले लो चलेगा, स्लोली स्लोली करो, एक एक दो दो करो, कंप्लीट करो स्टेटमेंट. स्टेटमेंट में कोई डाउट है तो बोलो ना. स्टेटमेंट्स ऑफ होमवर्क, कल हमारा मोस्टली लास्ट लेक्चर है, कल एक छोटू सा सम बाकी है अपना सिक्स वाला, और उसके बाद एक्स्ट्रा दैट इज सम नंबर 8 9 एंड 16 8 9 16 27 एंड 28. ऑल दीज आर एक्सट्रैक्ट वाला प्रॉब्लम्स. होपफुली कल हो जाएगा, कल नहीं तो परसों तो हो ही जाएगा. सो लास्ट टू डेज ऑफ वीआरएस एक्सट्रैक्ट मेथड्स. एक्सट्रैक्ट वंस आर द प्रैक्टिकल वे ऑफ सॉल्विंग वीआर. जैसे हम प्रैक्टिकली बिजनेस में करते हैं एक्सट्रैक्ट, दैट इज अ प्रैक्टिकल वे ऑफ सॉल्विंग. सो विल डू दैट टुमारो एंड डे आफ्टर एंड दैट्स इट. स्टेटमेंट्स करते जाओ, कुछ डाउट है तो बोलते जाओ, और कुछ डाउट हो तो रुको, अदरवाइज यू कैन. Bye, sir.